हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू योर वेरी फेवरेट चैनल आसिफ टेक। और हम लोग आज की वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं एक और नेक्स्ट स्टेप। बेसिकली हम लोग ने लास्ट वीडियो में डिस्कस किए थे अपने स्टेप्स टू राइट और वीडियो स्क्रिप्ट, जिसमें नंबर 1 हम लोगों ने प्लान और स्क्रिप्ट डिस्कस कर लिया था। और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इसका सेकेंड स्टेप, जो बेसिकली हमारा जो सेकेंड स्टेप है वो है आपका, हाँ जी, कीप इट शॉर्ट। कोई भी चीज़ है, आपको अगर आप उसको देखते हैं तो वो जितना शॉर्ट वो हो, जितनी कॉन्साइज हो, जितना टू द पॉइंट हो, चीज़ें रेलिवेंट हो, तो वो उतना अच्छा होता है। वी ऑल नो दैट व्हेन वी आर पैशनेट अबाउट समथिंग, टॉकिंग अबाउट इट इज ईजी। एंड नॉट जस्ट दैट, वी ऑल टॉक अबाउट थिंग्स वी आर इंटरेस्टेड एट लेंथ एंड एट इट ग्रेट डिटेल। जी, तो आपने, अगर आपको कुछ चीज़ बहुत पसंद है, अगर आप किसी चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा कंसर्न है, तो ये नहीं आपने करना कि आप उसके बारे में बहुत सारी चीज़ें बातें लिख दें और ऐसे ऑडियंस को बोर कर दें। नहीं, आपने क्या करना है, आपने सिंपली जो है वीडियो को शॉर्ट रखना है, अपने स्क्रिप्ट को शॉर्ट रखना है, और अननेसेसरी डिटेल्स आपने नहीं देनी। दिस इज़ एन ऑलवेज गुड थिंग व्हेन इट कम्स टू राइटिंग अ वीडियो स्क्रिप्ट। तो इन्होंने भी इसको डिस्करेज किया है। यू विल क्विकली फाइंड योर सेल्फ फाइटिंग इन नेचुरल इंस्टेंट टू include every single benefit of your product or service. Particularly for promotional video content like an explainer or video ad, you are battling against the attention span of your audience. The below graph of Vistia illustrates the extent to which the engagement tails of a video continues to play. There is particularly sharp drop off after 2 minutes. जी, सेकेंड मिनट के बाद आपकी जो वीडियो प्ले का वो है वो बिल्कुल ड्रॉप होता है। एंड विट सर्टनली नेवर रिकमेंड क्रिएटिंग एन एक्सप्लेनर वीडियो दैट्स longer than that, except in special circumstances such as at an even when you have an audience that has opted to watch your videos in its entirety. जी, अगर आपको कंटेंट इस तरीके का है जो कि लॉन्ग वीडियोस को प्रेफर करता है, फिर तो आप उसको प्रेफर करें वीडियोस को। बट अदरवाइज़ 2 मिनट्स के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ग्राफ जो है ऑडियंस का, एंगेजमेंट का, वो बहुत कम होता जा रहा है। और जितनी ड्यूरेशन बढ़ती जा रही है उतनी ज़्यादा ऑडियंस की इंगेजमेंट यू कैन सी 50% आ गई है फ्रॉम द 70%। सो अगेन डिपेंड करता है कि आपका कंटेंट किस तरीके का है। Videos can hold attention for longer if there's an opted in audience, or if your video content is informational or educational, documentary style content or how to guide. तो वो डिपेंड करता है ना, अगेन आप क्या आपका कंटेंट किस तरीके का है, फिर उसको डेफिनेटली आपके उस तरह के टारगेटेड ऑडियंस उसको वॉच करेगी। ऑल इट सेज, लुक फॉर द एरियाज ऑफ फैक्ट, डोंट टेक योर ऑडियंस अटेंशन फॉर ग्रांटेड। देयर इज नो सेट रूल फॉर द maximum length of a video. Think as long as it needs to be and not a second longer. This can be a balancing act for aspiring YouTubers. It's widely known that YouTube's algorithm prefer longer and deeper content. After all, this keeps user on site longer, which is great for YouTube's ad revenue. However, you need to hold your audience attention. So if you're writing a YouTube video script, remember that golden rule. हाँ जी। उसके बाद हमारे पास रहता है मेक इट आई कैचिंग। मेक इट आई कैचिंग किस तरीके से होना चाहिए वो भी हम देख लेते हैं। देयर आर टन्स ऑफ डिफरेंट ways to make a great video, but whether it's live action or animation, one thing always rings true: it needs to catch the eye. जी, so not so long ago, provided your content added value, it didn't matter as much as now it look. Nowadays everything needs to look beautiful, and you can be sure that if it isn't, viewers perception of your brand will suffer. डेफिनेटली अगर आपकी वीडियो के ऊपर अच्छी ग्राफिक्स नहीं है, अच्छी आपने उसको एडिटिंग नहीं की भी, एनिमेशन अच्छी नहीं है, तो फिर इट विल अफेक्ट and your brand will suffer. This is more a consideration for the filming or design phases of your video, but it's still something that needs to be kept in mind during the script writing stage. After all, you need to make sure of your content can actually be delivered in a way that it looks and हाँ जी, आपने ये चीज़ का भी ख्याल करना होता है कि अगर आप वीडियो में जो भी चीज़ डिस्प्ले की जा रही है, जो भी आप प्रमोट कर रहे हो या आप ऐड जिस चीज़ की दिखा रहे हैं, तो आपकी वो जो रियल प्रोडक्ट है वो भी उससे सिमिलर होना चाहिए, ना कि आपका जो भी आपका क्लाइंट है या कस्टमर वो बाद में उसको यूज़ करके आपको नेगेटिव फीडबैक दे। सो ये भी एक प्रो टिप है। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ऑल्सो प्रेस द बेल आइकन सो दैट यू मे रिसीव द फ्यूचर अपडेट ऑफ द वीडियोज़। अगर आपकी कोई क्वेरीज हैं तो लाजमी हमसे पूछिएगा इनबॉक्स में, कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।